तो गाइज़ आप जो मेरे हाथ में देख रहे हैं वो है फ्रोज़न मोमोज़ वेज। तो इसकी हमने की अनबॉक्सिंग और इसमें से निकला एक स्पाइसी रेड मोमोज़ चटनी जो कि बिल्कुल जमी हुई थी, आइस बना हुआ था उसमें। फिर हमने इसको किया माइक्रोवेव करने के बाद जब इसको हमने खोला माइक्रोवेव करके, तो मतलब मोमोज़ तो अच्छा था, इसकी फिलिंग भी जो है मतलब बहुत अच्छे से की गई थी। लेकिन जो इसकी साइड में जो बंद जहाँ से बंद किया था वो बिल्कुल मतलब एक पापड़ी की तरह ना बिल्कुल कच्चा कच्चा लग रहा था। तो गाइस 10 में से इसको 5 नंबर दूंगा मैं, मतलब नॉट बैड। अगर आपके पास नहीं है मोमोज़ तो आप ये ट्राई कर सकते हैं।